हम कितने सुंदर हैं। हमारे आसपास के सभी लोग हमें कितना सहयोग करते हैं हमारे सब काम के लिए। ईश्वर को सब धन्यवाद देंगे कि हमें साधना से जोड़ा उन्होंने और जीवन को एक अलग ढंग से जीने का मौका दिया। सभी अपनी सांसों पे अपना ध्यान ले आए। अपनी आती और जाती सांसों को देखें। अपने आसपास की आवाजों को सुने। चिड़ियाएं चहक रही हैं। कितना मधुर आवाजें आ रही हैं सब तरफ से। अब हम 5 लंबी गहरे सांसें लेंगे। फिर ओम उच्चारण शुरू करेंगे। ओम। ओम। सहज अनम्यूट कीजिए। ध्यान मूर्ति अनम्यूट कीजिए।
अब सभी साधक ओम अक्षर के उच्चारण से जो वर्तुल बना है उससे उसकी ऊर्जा को महसूस करेंगे। अब अपनी दोनों हथेलियों को घर्षित करके अपनी आंखों पर लगाएंगे और अपनी पूरी बॉडी को स्पर्श करते हुए आंखें खोल लेंगे। राधे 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 राधे। धन्यवाद रुचि, एक दर्शन लेने के लिए। साधक वेलकम सर। चाहते हैं तो अपने आप को अनम्यूट करके बोल सकते काल कपालिनी माता भवानी, काली कपालिनी माता भवानी, आनंद दायिनी माता नारायणी, काली कपालिनी माता भवानी। शक्ति स्वरूपा करुणामयी मां, शक्ति स्वरूपा करुणामयी मां, दुष्ट जन उद्धारिणी मां, सर्व संकट हारिणी मां, काली कपालिनी माता भवानी, काली कपालिनी माता भवानी। भुवनेश्वरी मां, अभयंकरी मां, भुवनेश्वरी
मां अभयंकरी मां भक्ति मुक्ति प्रदायनी हे अंबिके वरदायिनी काली कपालिनी माता भवानी काली कपालिनी माता भवानी शरणागति दे शरणागता देवी त्राहि माम शरणागता देवी त्राहि माम दैत्यनाशिनी कालिका रक्ष माम काली कपालिनी माता भवानी काली कपालिनी माता भवानी त्रैलोक्यपालिनी दुख विनाशिनी त्रैलोक्यपालिनी दुख विनाशिनी सर्वदेव सुता देवी आदिशक्ति सनातनी काली कपालिनी माता भवानी काली कपालिनी माता भवानी आनंददायिनी माता नारायण काली कपालिनी माता भवानी काली कपालिनी माता भवानी काली कपालिनी माता भवानी आनंद दायिनी माता नारायणी